जंगली आदमी देखता है कि यह भेड़िया ठंड से मरने वाला है। तुरंत वह भेड़िए को अपने कंधे पर उठाकर किसी गर्म जगह ले जाने लगता है। भेड़िया को लेकर वह पहाड़ की ऊंचाई पर चढ़ता है जहां ठंड कम होती है। ऊपर पहुंचते ही आदमी 2 पत्थर रगड़कर आग जलाता है ताकि दोनों को ठंड से गर्माहट मिले। अब आदमी तुरंत कुछ खाने की तलाश करता है तो उसे एक मीठे अंगूर का पेड़ दिखता है। वह तुरंत अंगूर तोड़कर एक झोले में भर लेता है और भेड़िए के पास निकल पड़ता है। दोनों साथ में आग के पास बैठकर अंगूर खाते हैं और सुबह बर्फीली पहाड़ी से होते हुए दोनों जंगल के लिए साथ में निकल पड़ते हैं। ऐसे एक जंगली आदमी ने भेड़िए की जान बचाई और दोनों दोस्त बन गए। अब आपकी बारी। वीडियो को लाइक और चैनल सब्सक्राइब।